बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों को। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। मूसा ब्रदर इलेक्ट्रिक स्टोर 31 शाला मदीना इलेक्ट्रिक मार्केट लाहौर। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो है ना एक सोच थी, जो हम सब भाइयों ने और घर वालों ने मिलके सोचा था कि एक ये इस तरह का ऑफिस या स्टूडियो तैयार किया जा सके, जिसमें हम आप दोस्तों को गाइड कर सके कौन सी प्रोडक्ट किस चीज़ के लिए यूज़ होती है और कौन सी चीज़ बेहतर है। आज के टॉपिक में हमारे पास है जी स्टेज लाइट है। ये देखें, ये मैंने लाइट्स इसलिए ऑफ़ की हैं, इसका मकसद यही था स्टूडियो बनाने का कि हम प्रॉपर आप दोस्तों को गाइड कर सकें। ये मैं लाइट एक बार ऑन करता हूँ। ये देखें, अगर लाइट्स ऑन हो तो आपको समझ नहीं आएगी कि ये किस मकसद के लिए है। अब हम इसकी लाइट्स ऑफ करते हैं स्टूडियो की। ये हमारे पास स्टेज लाइट आ जाती है। ये भी रिमोट कंट्रोल है और ये भी रिमोट कंट्रोल है। ये देखें, वो नियॉन लाइट है, ये स्टेज लाइट है। इसके अंदर बाकायदा फ़ैन भी लगा हुआ, आप दोस्त चेक कर सकते हैं। फेसबुक, यूट्यूब और टिकटॉक पे आप हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें। ऑर्डर करने के लिए 032343979117 हमारा नंबर है। प्रोडक्ट्स माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। आहिस्ता आहिस्ता आप दोस्तों तक वीडियो पहुंच जाएंगी। उम्मीद है कि आपको पसंद भी आएंगी। इसको अब हम रेड पे कर लेते हैं। ये एक ही रिमोट से दोनों फंक्शन हो रही हैं। ये देखें, इसको अब हम कर लेते हैं जो दोस्तों ब्लू कलर पे, ग्रीन है सॉरी, और ये ब्लू के ऊपर आ गया है। ये भी ब्लू पे आ जाएगी। ये देखें, अब हम इसको वाइट कलर कर लेते हैं। इसको भी वाइट कलर कर देते हैं। ये देखें, रिमोट इनों के सिंपल एक जैसे ही होते हैं, इसलिए मैं एक ही रिमोट से सबको यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे से वो पहले वाले रिमोट का ना सेल गिर गया यहाँ पे। ये देखें, ये ऑरेंज कलर आ गया। इसमें मुख्तलिफ कलर आप इसको बना सकते हैं, जिस तरह की आपकी रूम की थीम है। ये देखें, बड़ा खूबसूरत व्यू दे रहा है। इसको अब हम अगर फ्लैश पे कर देते हैं ना, वो देखें उसने सेंसर ने पिक कर लिया। इसको भी फ्लैश पे करते हैं। ये देखें, इसको हम स्ट्रोब पे ले आते हैं। ये इसके ऊपर डिस्को हो जाएगा। ये देखें कैसी बेहतरीन लाइट दे रहा है, आप चेक कर सकते हैं इसको। ये फेड के ऊपर आ गया। इसको भी फेड पे करते हैं और ये स्ट्रोब है। ये देखें, अब हम अगर चाहते हैं इसकी स्पीड तेज़ करें, ये वॉइस के ऊपर आई हुई है इस टाइम, ठीक है। इसमें वॉइस का भी ऑप्शन है। ये मैं जिस तरह आवाज़ बोल रहा हूँ ना, इसको मैं ऑफ करता हूँ। ये देखें, अब मैं खामोश होऊंगा तो ये एक जगह स्टिल हो जाएगी। हेलो हेलो। ये आप अगर इसको स्पीकर के पास रख कर चला देंगे ना, ये देखें ये उसका मुताबिक ब्लिंक कर रही है। हेलो हेलो हेलो। ये वॉइस मोड भी है इसके अंदर, बड़ी बेहतरीन चीज़ है। और इसके अंदर बाकायदा फ़ैन लगा हुआ है। ये देखें, अब अगर हम इसकी स्पीड तेज़ करना चाहते हैं, मैं इसको फ्लैश के ऊपर ले आता हूँ। ये देखें, इसको आप मज़ीद तेज़ कर सकते हैं। इसको अगर आप चाहते हैं स्लो हो जाए, ये देखें इसके अंदर मल्टीपल मोड्स हैं, आप देख सकते हैं। जैसे इसमें वीडियो में ये अल्हम्दुलिल्लाह मेरे खर्चा तो इसमें माशाल्लाह काफ़ी हो गया। अल्लाह ताला रिज़्क़ में बरकत डाले, लेकिन मेरे पैसे लगाए हुए ये हलाल हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। एक ज़हनी सुकून हो रहा है माशाल्लाह कि मैं आप दोस्तों को इस तरह की वीडियो प्रोवाइड कर पा रहा हूँ जो एक प्रोफेशनल होती है। अल्लाह ताला सबके रिज़्क़ में बरकत डाले। किसी भी कंपनी ने अपनी प्रमोशन के लिए प्रोडक्ट्स भेजनी है, हमारे स्टूडियो में भेज दे। शालनी वाली शॉप पर आपने भेजने हैं, उधर ही ज़्यादा देर मैंने बैठे होना है। यहाँ पे मैंने सिर्फ वीडियोस बनाने के लिए आना है। ये देखें, ये इसको अगर हम कर लेते हैं फास्ट से स्लो पे, ये मज़ीद स्लो हो जाएगा। ये इसको हम मज़ीद फास्ट कर लेते हैं। ये देखें, ये एक हमारा आइडिया है अल्हम्दुलिल्लाह। मार्केट में अब काफ़ी दोस्त कॉपी करने की भी कोशिश करेंगे कि हम इसको कॉपी कर लें। बाकी अल्लाह ताला की ज़ात इज़्ज़त देने वाली है, तब तक हम कोई और ट्रेंड ले आएंगे इंशाल्लाह। ये आज का एक वीडियो था जो आप दोस्तों से शेयर करना है। यूट्यूब पे भी अपलोड होगा, फेसबुक पे होगा, टिकटॉक के ऊपर होगा। आप दोस्त हमारा साथ दें। जब हमारी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी इंशाल्लाह ताला हम आपको मज़ीद बेहतर चीज़ें गाइड कर सकेंगे, क्योंकि हम ये सैंपल, ज़्यादातर सैंपल मेरे ख़रीदे हुए हैं। ये भी ख़रीदे हुए हैं मैंने, और ये अच्छी भली मालियत के सैंपल बन जाते हैं। कुछ कंपनीज़ ने मुझे वैसे ही भेजे हुए हैं सैंपल्स, उन्होंने मेरे से पैसों का तकाजा नहीं किया, जिसके अंदर ये नीड कंपनी शामिल है, स्टार है। लेकिन मैंने इनको पैसे पे करने हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है ये अच्छा नहीं लगता इतनी महंगी प्रोडक्ट्स जो है इस तरह फ्री में लेते हुए। बाकायदा मैंने स्टार का यहाँ पे खुद भी लगाया हुआ है। मैं उनका जो है शुक्रिया अदा कर सकता हूँ कि उन्होंने मेरे सपोर्ट किया है ये सैंपल्स देकर। पैसों का तकाजा भी किसी कंपनी ने नहीं किया, लेकिन मैंने पे करना है इंशाल्लाह। वो जिस तरह मेरा हिसाब बनेगा मैं इंशाल्लाह पे कर दूँगा। ये मैं पे इसलिए करूँगा क्योंकि मैंने आपको ऑनेस्ट रिव्यूज़ देने हैं। मैंने इंशाल्लाह अपने जो है ना आने वाली नस्लों के लिए ये काम कर रहा हूँ। हमें अपना नहीं पता कितनी देर हमने रहना है। इंसान इस तरह का काम करके जाए कि रहती जो है ना दुनिया तक इंसान का नाम रहे। आगे इंशाल्लाह अगर
सामने वाले होंगे तो हमारे बच्चे सामभ लेंगे, अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला सबको अपने ख़जानों में से दे। ये देखें, ये इसमें शीटों का भी है हमारे पास सामान, शीटें भी आप दोस्तों को मिल जाएंगी। आज का टॉपिक हमारा इसका है तो हम इसी के ऊपर रहेंगे। तो उम्मीद है कि आप दोस्तों को ये पसंद आई होगी। नेक्स्ट इंशाल्लाह इसकी वीडियो बनाएंगे। स्ट्रिप लाइट कहते हैं इसको। मुझे अभी फ़िलहाल जाना पड़ना है उधर शॉप पर। वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। 0323439791 नंबर है। जिस दोस्त ने भी रब्ता करना है इंशाल्लाह ताला रब्ता करे, आपको मार्केट से बेहतर रेटों पे इंशाल्लाह सामान मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम।